सियाहती मकामात की अगर बात करते चलें तो अगले चंद रोज़ के दौरान यानी कि पीर की शाम रात से लेकर जुम्मे के दौरान मुल्क के बेशतर सियाहती मकामात जैसा कि कागान, नारान, मालम जब्बा, स्वात, चित्राल, एबटाबाद, इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, मरी, गलियात और गिरदनवा में तेज़ हवा गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश की तवक्को है। इस दौरान ज़ियारत और गिरदनवा में कल यानी कि पीर और मंगल के रोज़ मतलब जुज़वी बरआलूद रहने की तवक्को है, ताहम बाकी अयाम में मौसम खुश्क रहेगा।